अब इसके बाद ये सच में गुस्सा हो गया भाई मेरे से, बात भी नहीं कर रहा मेरा बेटा। मैं नहीं डालूंगी भाई वीडियो, भाई मैं वीडियो नहीं डाल रही हूँ, ठीक है। हाँ मैं नहीं डाल रही हूँ, मेरा बेटा बहुत प्यारा बेटा है भाई, जो कुछ नहीं करता है। हाँ ये मुंह दिखाने के लायक भी नहीं है। अरे यार पकड़ना, ये हरकत ही ऐसे करता भाई कि तू मुंह दिखाने गया भाई। बेटा ये इसलिए गुस्सा हो गया क्योंकि मैंने इसको वीडियो बना दिया, और वीडियो बनाने पर मैंने इसको धमकी दी कि मैंने इसके पेज पे ना ये वाली वीडियो डाल देना है, तो ये गुस्सा हो गया है। और इसे ना मैंने को ना डूंगा दिखा रहा, अच्छा प्याला डूंगा छोटी छोटी से दिखा रहा मैंने को, बाज ना नाखून लग रहा